तो हेलो गाइस, वेलकम टू दी माई ब्लॉग चैनल। तो हमारे इधर कुछ ज़्यादा बारिश हो रही है, तो दिखाऊंगा मैं आपको बारिश कैसे हो रही है। तो देखो बारिश आप, कि बारिश के मौसम में बहुत ज़्यादा ये है कि खिच कीचड़ हर जगह हो रहा है, और मैं ज़्यादा ब्लॉग शूट नहीं कर पा रहा हूँ इस चक्कर से। बारिश भी बहुत ज़्यादा हो रही है और मैं कहीं जा भी नहीं पा रहा हूँ। तो आप देखो बारिश। तो गाइस, कुछ इस तरीके से बारिश हो रही है हमारे उधर, तो इस चक्कर से मैं अपने ब्लॉग शूट नहीं कर पा रहा हूँ। तो देखो फिर अब बारिश कैसे हो रही है। यहाँ पे बहुत भयंकर बारिश हो रही है, कल से बारिश हो रही है यहाँ पे लगातार बहुत ज़्यादा। तो इस कारण मैं अपना ब्लॉग शूट नहीं कर पा रहा हूँ। मैं बारिश में कहीं बाहर निकल भी नहीं सकता। वो थोड़ी बारिश अभी कम थी तो मैं छत पर आ गया था मैं, तो छत से व्यू दिखा रहा हूँ मैं। तो देखो आप मेरा गांव, मतलब मेरा गांव कैसा है जहाँ पे मैं रहता हूँ अभी। और आज सावन का पहला दिन है, सावन स्टार्ट हो चुके हैं। देखो बारिश, कल रात से बारिश हो रही है यहाँ पे। कल रात से स्टार्ट हो गई थी बारिश, देख सकते हो आप। बारिश बहुत ज़्यादा भयंकर है। बारिश के मौसम में एक चीज़ तो अच्छी है, पौधों को पानी मिल रहा है अच्छे तरीके से, और धान को भी पानी मिल रहा है। बहुत अच्छी तरह से खिल रहे हैं। और क्या, देखो बारिश के मौसम में एक चीज़ अच्छी है, फिर हमारे लिए तो बुरा है कि हम कहीं जा नहीं सकते। सो गाइज, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और आप समझ सकते हो मैं ब्लॉग क्यों नहीं शूट कर पा रहा हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रोजेक्ट में और नेक्स्ट ब्लॉग में। और हमारी श्रीनगर की साइट भी खुल चुकी है, बस दिल्ली में लॉकडाउन लग चुका है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। जब बारिश लगती है तो शूट करके दिखाऊंगा मैं आपको। तो मिलते हैं, तब तक के लिए टाटा।